राधे राधे दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे एक छोटे से न्यू ब्लॉग में। धूप की 8 दिन की अपार सफलता के बाद आज फिर से हमारी उमरी में बहुत ही घना कोहरा छा चुका है। कमेंट में आप लोग बताएं कहाँ कहाँ घना कोहरा अच्छा है। देखो सामने दोस्तों कितना घना कोहरा है, सामने वो कछु दिख नहीं रहा है। राधे राधे दोस्तों।